ये कौन सा डैम है? खानपुर डैम इसको कहते हैं। अच्छा, पहले था होगा ना गाँव? पहले गाँव था, फिर बाद में ये डैम बन गया। अभी जब पानी सब कुछ इसका खत्म हो गया, हाँ। अंदर जो जमीन के अंदर था ना कुछ शायद नीचे बना हो, लेकिन जिस टाइम पानी का बहाव कम थोड़ा सा होता है ना, तो एक मस्जिद बाय टाइम है। उधर होगी अल्फा ग्लेशियर भी होगा, उधर होगी और उधर सही। पानी को गंदा करते हैं। और दूर से इंसान लग रहे थे। मुझे चोंच निकली हुई है, जो ये है ना, ये नोक निकली हुई है, ये लेडी फिंगर है। ये तो मैंने कहा था आपको। क्या कह रहे थे जिंदगी में? About to 1100 actually. About to 1100 है। हाँ Yes. सर बताइए। हाँ, वाइट वाला चश्मा पहना है। पुराने ज़माने में इस्लाम के आने से पहले वी वर इंडिपेंडेंट, मेक वाइन, ड्रिंक वाइन से इस्लाम आ गया, वाइन से और ये घड़ी कबर है। पुराने ज़माने में शहजादे ने अपने भाई के खिलाफ बगावत शुरू करी, बड़े ने छोटे को समझाया, छोटा न माने उसे जिंदा चुनवा दिया। ये मंगोल्स का रिवाज था, हुन डायनेस्टी का रिवाज था, जिंदा चुनवाते थे, या तो दो मोटी तख्तियों के दरमियान उनका गला और बाजुओं को फंसाते थे। तो उनमें से ये एक है कि शहजादे ने बगावत की, चुनवा दिया गया। और ये जो दरवाज़ा है यहाँ से गाँव के एंड तक टनल थी, और इसके बाहर भागने का रास्ता, जहाँ तक हमारे एल्डर निशानदेही करते हैं 1.5 किलोमीटर बन जाता है। जंग ख़त्म हो गई तो वो टनल बाद में हटा दी गई। 2 मीटर की टनल अभी बाकी है, और सिर्फ पे हम भी भाग जाएंगे। आप सब सर बचाएं, अंग्रेजी में कहते हैं लेडीज पास। सो ये कमरा उनका कॉन्फ्रेंस हॉल होता था, एल्डर्स मिनिस्टर्स यहाँ आते थे, स्टेट के मैनेजमेंट की बातचीत होती थी, रोजाना जी सियासी गुफ्तगू, हफ्ते में एक मरतबा सुप्रीम कोर्ट लगता था, बड़े बड़े मसाइल जो कबाइल में पैदा हो जाते निकालते थे। ये कुकिंग पोट है, इंतहाई नरम पत्थर, ये ठंडा पड़ा हुआ लावा है। पुराने वक्तों में लोगों के पास ज़्यादा मेटल नहीं होता था, मेटल से वेपन्स बनाते, कुकिंग पोट पत्थर के बनाते थे।
और इसको देर तक गर्म करने से इनर टेम्परेचर 300 से 400 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। लोग गोश्त खा के हड्डियाँ ज़ाया नहीं करते, हड्डियों को हाई टेम्परेचर पर गला के उसका सूप बनाते थे। और ये क्रॉस वेंटिलेशन सिस्टम है, यहाँ जलाएंगे हवा वहाँ से खींच के आएगी, गर्म होकर ऊपर उठे धुआं भी खींच के निकाल रहे। अपने घरों के छतों पे तिकोनी शक्ल का एक स्टोर बनाना चाहिए जिसमें गोश्त गलता ही नहीं। ये इसका क्या साइंस है ये पता नहीं है, अब तक साइंटिस्ट खोज लगा रहे हैं। पिरामिड में वहाँ जो कुत्ते बिल्लियाँ जंगली जानवर अंदर जाके मर जाते हैं उनका फॉसिल्स सड़ते नहीं, जो ही बाहर निकलते हैं अचानक सड़ना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह वो कल्चर वहाँ से इधर आ चुका है। ज़ल्ज़ले के वक्त अगर बिल्डिंग साउथ टू नॉर्थ मूव करती हो, इस तरफ की लगी लकड़ी छत को ग्रिप करेगी। और ये एक संदूक है जिसमें गंदम, जवार, बाजरा, बकला, मकई वगैरह जो भी बातें उसको आकर रखते थे। इसके ऊपर स्वास्तिका बना है, आपने देखा होगा इंडियन मूवियाँ या क्या कहते हैं ड्रामे आप देखते होंगे, सास बहू थी, काव्या अंजलि, तो उसमें ये साइन स्वास्तिका का दिखाई देगा। सो संस्कृत वर्ड है स्वास्तिका, ये हिंदुओं और बुद्धिस्टों का रिलीजियस साइन है ये वाला। हाँ, इसको नाजियों ने अडॉप्ट करके सो उनका इंटरप्रिटेशन हिंदुओं का है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ सेंट्रल ईथर सर्कल यूनिवर्स। बुद्धिस्टों का है फायर एयर वाटर अर्थ सेंटर ह्यूमैनिटी सर्कल यूनिवर्स। जैपनीज इसको मंजी कहते हैं की ऑफ हेवन, कोरियन इसको मंदारा कहते हैं सेंटर ऑफ यूनिवर्स, चाइनीज इसको वॉन्ड कहते हैं सेंटर ऑफ इनर सेटिस्फैक्शन, लद्दाख वाले इसको योंगद्रोंग कहते हैं साइन ऑफ इनर हैप्पीनेस। ओके, ये कमरा उनका लिविंग रूम होता था बादशाह और मलका का। ये आग जलाने की जगह थी, बादशाह मलका यहाँ बैठे रहते थे, ब्रेकफास्ट लंच डिनर के लिए वो जगह होती आरामगाह होती थी। उनका अलग किचन, अलग डाइनिंग रूम, अलग बेडरूम नहीं था, एक ही कमरा 3 मकासद के लिए इस्तेमाल हो चुका है। आप इमेजिन करिए उस जमाने की लग्जरी है, हवाम की साल में होते होंगे नजर आए। ये सनडाई है, धूप गड़ी है, सूरज की वो रोशनी सुबह यहाँ उतरती है, सूरज जब वहाँ मशरक में तुला होता है, रोशनी यहाँ आती है, विद रिफ्लेक्शन साये यहाँ बन जाते हैं। अभी साये यहाँ है, सूरज मगरिब की तरफ, रोशनी इस तरफ, साये यहाँ से गोल घूम के यहाँ। इस हाफ सर्कल को वो तकसीम करते थे एंगल्स में। तो मैं जानते हो ये दिन को पहरों में तकसीम किया जाता है। पोस्ट है, इसके टॉप पे गार्ड होते थे, उनका असल काम था नीचे सिल्क रूट पे नज़र रखना। वो एक स्टोर था जिसमें ड्राई फ्रूट, फ्लैश वगैरह विंटर के लिए जमा करके रखते थे। और ये एक खानका है अहले तसव्वुफ के मुराकिबों की जगह, ये इस्लाम आने के बाद का तामीर शुदा है। और इस स्टोर के पीछे सज़ाई मौत की जगह है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। खानका या मस्जिद के पीछे फोर्ट का नया सेक्शन है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। आ जाएं जी, पहले सज़ाई मौत की जगह है। अच्छा, ये सज़ाई मौत की जगह थी, हमलावर पकड़े गए, उनको इधर लाके नीचे फेंक यहाँ से नीचे दरिया से 300 मीटर। और आप एक तालाब से होके आए होंगे, वो तालाब नहीं था बल्कि एक खंदक थी, पानी भरते थे उसमें ताकि हमलावरों को आसानी से आने ना दिया जाए। और इन कमरों में 1932 की तस्वीरें हैं, आपने चार्ली चैपलिन की कोई मूवी देखी होगी। 52 में एक पॉलिटिकल एजेंट ने खींची, उसका नाम लॉरिमर था, LAURY। लॉरिमर वो अंग्रेज आर्मी का डॉक्टर भी था और कर्नल। ये सस्पेंशन ब्रिज मोहल्ला पुल है, पुराने वक्तों में यहाँ लोग पुल बनाते, उनके बाद लोहे के तारों वाले रस्से तो थे। यहाँ बेद का एक दरख्त है जिसकी स्टिक्स बहुत फ्लेक्सिबल होती है, उसी से पुल बनाते थे 5 साल के लिए। 5 साल के बाद अटैक का उनको दोबारा बनाना पड़ता। ये सिल्क रूट की तस्वीर है जिसकी तारीख यहाँ 3000 साल। और ये जंग में जाने से पहले एक खास किस्म का रिदम बजाते थे ताकि नौजवानों को लड़ाई के लिए मोटिवेट किया जाए। और यही रिदम शाही खानदान अपनी बड़ी से बीच में बजाती ताकि आने वाली भारतीय पर भी रोक जमा सके, अपना चाहते चला दी। कर्नल लॉरिमर की तस्वीर, ये तस्वीरें 1932 की है, इस साहब ने खींची। डिफेंस के लिए बनवाए थे और साथ में रेजिडेंस भी था। बाल्टिक मैं आपको छत से दिखाऊंगा, वो 1000 साल कदीम है। और ये बाल्टिक फोर्ट 800 साल। इस तरह के 7 गल्ले के गोदाम इस कमरे के नीचे है। का देखिए, ये घोड़े का जीन है। आपके पाँव का निचला पोर्शन ये जिंदान है, कैद खाना। जो लोग बादशाह के खिलाफ बगावत करते हैं या उनके जो दुश्मन होते हैं उनको टेम्परेरी तौर पर रखने के लिए ये जिंदान बनाए। 3-4 दिन बाद फिर यहाँ से उनको रिहा करते थे। लंबे अरसे के लिए सजा सुनानी तो फांसी वगैरह नहीं था, यहाँ से उनको मुल्क बदर करते थे, जलावतन।
तो ये शॉर्ट टर्म थे। यहाँ पे पॉलिटिकल प्रिजनर्स और एनिमीज होते थे, ये क्रिमिनल्स नहीं थे और अभी भी नहीं है। सामने वो बॉडीगार्ड के कमरे हैं, बैठ के कैदियों पर नजर रखने के लिए वॉच टावर। ये ग्रिल का निज़ाम और बिजली का निज़ाम दिल्ली के रेस्टोरेशन के बाद किया। फिर लिबास देख के लोग कहते इतने लंबे चौड़े लोग थे, लेकिन ये लिबास भी पूरे जिस्म को ढांकने के लिए होता था ताकि सर्दी में सर्दी न लगे। ये वुलन शर्ट है, ट्राउजर जो है कॉटन के हैं, जूते माखोर के खाल से बनाते थे, पहाड़ी बकरा। ये छोटे पाउच लोकल कॉस्मेटिक्स के लिए, परफ्यूम नहीं था, लौंग रखते थे खुशबू के लिए, और ये रुमाल ये कोई 150 साल पुराना। आम जिंदगी में खवातीन इस तरह के लिबास पहनती थी। मर्दों के लिए शादी ब्याह में या फेस्टिवल में पहनने के लिए इस तरह का ड्रेस होता था। अच्छा, ये कमरा बॉडीगार्ड के लिए बैठ के बाहर दुश्मन पे नजर रखने के उनकी गाड़ियाँ। ये दरवाज़ा बहुत ही छोटा है, सबका ख्याल रखें। सो कुकिंग, सीटिंग, डाइनिंग, स्लीपिंग एक कमरे के अंदर। आप ये सोचिए कि आपने हुंजा के सारे घर देख लिए। हुंजा भी जितने भी घर बनाते हैं इसी पैटर्न पे। आपकी तरह जो मेहमान आते हैं, आजकल हम मॉडर्न हाउस बनाते हैं और बेडरूम, गेस्ट रूम अराउंड द हाउस, लेकिन सेंट्रल पोर्शन इसी तरह का होता है। किसी अमवात के दिन, शादी ब्याह के टाइम सारा फैमिली रिश्तेदार एक साथ रहते हैं। जैसे शहरों में टीवी लॉन्च होता है, हुंजा में ट्रेडिशनल घर। फिर सर्दियों में यहाँ पे बादशाह दरबार भी लगाते थे। दरबार के टाइम के लिए आपके 150 साल पुराना है। आपका राइट साइड, तो वो गेट से बाहर निकले चाइना ना। राइट साइड में वर्ल्ड हाईएस्ट एटीएम है। कहाँ पे ये? आगे राइट, आगे राइट, आगे राइट, आगे राइट, आगे राइट। क्या? जाए जाना नहीं है बाहर। अच्छा, आगे राइट। पूरा अभी क्रैक्स पड़े हुए हैं। बाहर इतनी सर्दी नहीं।